अगर तुम्हारी वीडियो को भी ऑडियंस 30 सेकंड से पहले ही स्किप कर देती है तो ट्राई दिस मेथड। मैंने सभी बड़े बड़े क्रिएटर्स की रील्स को एनालाइज किया, फिर मुझे पता चला कि वो ऑडियंस को रैप करने के लिए इन साउंड इफेक्ट्स का यूज़ करते हैं और ये तुम्हें इजीली इंटरनेट पर मिल जाएंगे। और अगर तुम्हें मेरे पर्सनल साउंड इफेक्ट्स चाहिए जहाँ पर तुम्हें सभी राइजर हिट्स और सभी तरह के मीम उन सब का मैंने एक अलग से फोल्डर बना रखा है। जस्ट कमेंट SFX देन आई विल सेंड इट लिंक और कमेंट सेक्शन में तुम्हारे लिए कोई मूवी की GIF लगा रखी है, उसे देखो और मजे करो। बाय बाय।